अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वकास अहमद और आप देख रहे हैं विकिंग टीवी। दोस्तों, आज हम मिनाल व्लॉग बनाने गए थे तो वो तो बंद था मिनाल, तो इसलिए हम एफ सेक्टर चले गए। वो आप व्लॉग एंजॉय करें। अभी हम इस्लामाबाद पहुंच गए हैं तो मिनाल की तरफ जा रहे हैं। हमें 10 से 15 मिनट लगेंगे मनाल की रोड पे जाने में, तो आधे से ज़्यादा रास्ता हमने तय कर लिया है। तो आगे देखते हैं, एंजॉय करते हैं राइड। ये सुजुकी 150 पे आज हम गए तो राइड बड़ा मज़ा आया। एक तो रोड ग्रिप अच्छी है, दूसरा ये है कंफर्टेबल बहुत ज़्यादा है। तीसरा फ्यूल एवरेज बहुत अच्छी है इसकी। गाड़ी वाला ज़्यादा स्पीड मार रहा था तो फिर हमने भी बाइक की स्पीड मार के उसे दिखाया बाइक। गाड़ी वाला वो पीछे रह गया, बहुत आगे। फाइनली हम एफ सेक्टर पहुंच गए। व्यू देखें कितना प्यारा है। शाम हो गई है तो अब हम वापस जा रहे हैं घर। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो पे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।